गो। तो हेलो गाइस, फिर से आज एक नए वीडियो में स्वागत है। पिछली वाली वीडियो में हमने बनाया था एक ट्रैक्टर, तो उसे आज हम मतलब कुछ अलग उसमें अटैच करने वाले हैं, तो ऑटोमेटिक चलेगा। तो चलो उसी को आज बनाते हैं। यहाँ पर है ट्रैक्टर वही वाला। तो ऐसे कुछ गुब्बारा है, इसमें पेन लगाया है, तो ऐसे ऐसे कुछ जोड़ देंगे और यहाँ से जब हवा भरेंगे गुब्बारे में, तो जब गुब्बारा फूलेगा और इसमें से हवा निकलेगा तो ऑटोमेटिक ऐसे चलेगा। तो चलो इसे बनाते हैं। तो गाइस ट्रैक्टर बन चुका है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर अटैच कर दिया है, यहाँ पर गुब्बारा ऐसे, और यहाँ से फूंक भरेंगे, तभी जब हवा निकलेगी तो प्रेशर मारेगा और आगे बढ़ेगा। तो चलो इसे उड़ाकर दिखाते हैं, चलाकर दिखाते हैं उड़ा के। गाइस जब हवा इसमें भरते हैं और फिर चलाते हैं, देखो इस तरह उठाना भी पड़ेगा।